जिम करने के बाद लगी भूख तो मैं आ गया अपने दोस्त के साथ ऑमलेट खाने बत्रा हॉस्पिटल के पास रेडी पे। ये अंकल बहुत टाइम से जो है ऑमलेट बनाते हैं और हम दोनों ने 3-3 अंडे का ऑमलेट बोला और ये बहुत ही अच्छा ऑमलेट बनाते हैं। मेरे भाई को यहाँ का हाफ़ फ्राई बहुत पसंद है, वो जब भी यहाँ आता है तो खाता है और मुझे इनका ये ऑमलेट पसंद है। मैं विदाउट ब्रेड खाता हूँ बट अभी मैंने ब्रेड के साथ किया, मुझे बहुत तेज़ भूख लगी थी इस वजह से। और मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। थैंक